गौरव ने हमारे पुल बनाए थे, ट्रेन के पुल हों या सड़क के पुल हों, वो तो अभी तक कायम है। वो जो बंद उन्होंने बनाए थे वो अभी तक कायम है। जो हमारे हाजी ठेकेदार साहब ने बनाए वो टूट जाते हैं। इसकी आखिर वजह क्या है? करप्शन एक बड़ा एलिमेंट है इस मुआशरे के अंदर। जी असफ भाई, मैं बड़ी खूबसूरत सी बात आपने की। मेरा जो तल्लक है वो मेरा जो नेटिव गांव है उसका नाम है शहर रसूल नगर। ये अंग्रेजों के दौर का है। और पहली जो जो ब्रिटिश आर्मी की जो पहली ईस्ट इंडिया कंपनी की जंग लगी थी वो मेरे गांव के किनारे के ऊपर, दरियाए चुनाव के किनारे के ऊपर गांव मेरा वाक़ है। तो अभी जो वो बंद है वो 200-300 साल पुराने चल रहे हैं। आपने जो बात की है वो उन ये अभी इतना भपरा हुआ जब दरिया आया है उसके ऊपर सारे ये सारे पहुंचे हैं। और ये एरिया आपका वजीराबाद से लेता है, हेड खानकी से लेके ये चलता चलता आगे हेड कादराबाद को जाके करता है।